क्या आपको पता है कि अगर किसी इंसान को गुलेल में लगाकर 1 किलोमीटर तक खींचकर फेंक दिया जाए तो उस इंसान के शरीर के साथ क्या कुछ होगा? आइए हम 3D मैप की मदद से समझते हैं। जब किसी इंसान को गुलेल में लगाकर 1 किलोमीटर तक खींचकर फेंका जाएगा तो उसकी रफ्तार 3000 मीटर प्रति नैनोसेकंड तक पहुंच जाएगी और वह 1 सेकंड के अंदर 360 फुट की दूरी तय कर लेगा। लेकिन अगर यही गुलेल उस इंसान को 2 किलोमीटर तक खींचकर फेंकेगी तो उसकी रफ्तार इतनी ज्यादा हो जाएगी कि वह सीधा टेस्टी बाइट्स टिफिन सेंटर में लैंड करेगा, जहां आपको मिलेगा टेस्टी बाइट्स का हेल्थी एंड, टेस्टी लंच, ब्रेकफास्ट एंड डिनर और चटपटे स्नैक्स। तो अभी फोन उठाइए, नंबर घुमाइए 8901551059 या स्विगी पर टेस्टी बाइट्स पर अपना मनपसंद खाना ऑर्डर कीजिए।